हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारे पास आई है महिंद्रा TUV 300 प्लस। इसमें कस्टमर का प्रॉब्लम था कि गाड़ी एक्सीलेट नहीं हो रहा था और इसका AC भी ऑन नहीं हो रहा था और मीटर पर न्यूट्रल भी शो नहीं हो रहा था। तो हमने स्कैनर लगा के फॉल्ट कोड चेक किया। तो सिंपली हम टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा फॉल्ट की तरफ चलते हैं। ये आ चुके हैं हम इंजन कंपार्टमेंट में। ये देख सकते हैं आप, इसका वायरिंग चूहों ने कट कर दिया है। इसे हम रिपेयर करने वाले हैं। देख सकते हैं आप TUV 300 प्लस रिपेयर करने के बाद आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसे रिपेयर कर दिया है। हम एक बार कोड चेक करेंगे। ये देख सकते हैं, ये हमारे कोड आ रहे हैं ये सारे। इसे हम एक बार क्लियर करते हैं। क्लियर फॉल्ट कोड, रीड फॉल्ट कोड, ये दे सकते हैं। अब हम करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ये देख सकते हैं हमारी गाड़ी सक्सेसफुली स्टार्ट हो चुकी है और एक्सीलेट भी होने लगी है। हम सीधा इंजन कंपार्टमेंट में जाएंगे। ये देख सकते हैं हमारी गाड़ी सक्सेसफुली स्टार्ट है और ये हमने कंप्लीट सारा सब कुछ फिटिंग कर दिया है। TUV 300 4 सिलेंडर प्लस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।